तो मेरे भाई ये है ट्रॉली बैग फाइबर वाला, जिसकी भी रॉड ख़राब हो गई हो या ट्रॉली ख़राब हो गई हो, हैंडल ख़राब हो गया हो, पहिए ख़राब हो गए हो, चैन ख़राब हो गई हो, फुली रिपेयर हो जाएगी हमारी दुकान पे। दुकान का एड्रेस है गुलाटी बैग हाउस, रामपुर यूपी उत्तर प्रदेश। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए। कुछ भी ख़राब हो गया हो तो वो रिपेयर हो जाता है हमारी दुकान पे, ठीक है।